हेलो एवरीवन। सो वी आर हियर विद अनदर वीडियो। आजकल गाड़ियों की दुनिया में 25 अक्टूबर की काफ़ी बात हो रही है कि लाहौर में कुछ बहुत बड़ा होने वाला है एंड बहुत नई लॉन्चेस होने वाली हैं। सो हमने सोचा कि आपको भी बताएं और अब हमारा गैस क्या है और क्या क्या नज़र आ रहा होगा वहाँ पे। सो पहले बिफोर वी स्टार्ट, सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू द चैनल एंड इफ़ यू हैवंट एंड स्टे ट्यून्ड फॉर मोर वीडियोज़। यहाँ लाहौर में होने वाला है पाकिस्तान ऑटो एंड पार्ट शो 2024, जिसमें काफ़ी स्पॉन्सर्स आने वाले हैं, ब्रांड्स आने वाले हैं। टोयोटा है, चैंगैन है, सुजुकी है, Hyundai है, किया है, सासगार जिसकी हैवल है, एंड देन MG और BYD है। थोड़ा सा रिकैप करते हैं तो 2022 में लास्ट हुआ था लाहौर में पैप्स शो। फिर उसके बाद 2023 में कराची में हुआ था। 2022 में ज़्यादा मेजर जो था वो हैवल का लॉन्च था, उसमें MG का लॉन्च था, और अब 2 साल के बाद अब वापस लाहौर में आ रहा है जिसमें मेजर लॉन्चेस आ रहे हैं। सो नाउ वी मूव टू द कार्स बीइंग लॉन्च्ड, और जो पक्की पक्की गाड़ियाँ लॉन्च हो रही हैं एट द पैप्स, और उनके काफ़ी ज़्यादा टीजर्स भी लग चुके हुए हैं ऑन द ऑफिशियल वेबसाइट्स एंड सोशल मीडिया पेजेस। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं किया से। सो किया हैज़ पोस्टेड गेट रेडी टू प्लग इन टू द फ्यूचर, जिससे तो यही नज़र आता है कि किया EV5 आ रही है एंड इट्स SUV, फुली इलेक्ट्रिक SUV। और ये तकरीबन डी SUV साइज़ की है। ये इसकी आप प्रोफाइल देखें, इट लुक्स रियली कूल, इट्स अ वेरी फ्यूचर लुकिंग व्हीकल। और इसमें जो है इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो इसमें दो वर्जन्स आते हैं। एक आता है 64.2 बैटरी के साथ, टू व्हील ड्राइव, और एक होता है ऑल व्हील ड्राइव 88.1 किलोवाट आवर्स के साथ, जिसमें इसकी रेंज तकरीबन 400 किलोमीटर से 500 किलोमीटर की दोनों में डिफरेंट वेरिएंट्स में आ जाएगी। बट मेरे ख्याल से ये काफ़ी एक्सपेंसिव गाड़ी होगी अगर ये लॉन्च हुई पाकिस्तान में। दूसरे टीज़र की तरफ चलते हैं, और वो मेरी पर्सनल फेवरेट है, वो MG HS PHEV का है। बट इसके पीछे जो आई थिंक हिडन चीज़ है वही है कि ये दिस वुड बी द फेस लिफ्ट। अभी जो सेकंड उन्होंने टीज़र लगाया है दैट्स गोइंग टू बी 58.8 किलोमीटर इसकी रेंज है, कंबाइंड फ्यूल एवरेज, विच इज़ आई थिंक इंक्लूडिंग द इलेक्ट्रिक रेंज। PHEV का होता ही है कि इसमें एक पूरी कम्प्लीटली एक इलेक्ट्रिक रेंज होती है जिसकी वो बैटरी पावर्ड होती है थ्रू 16.6 किलोवाट आवर, और उससे जो है पावर बैट इलेक्ट्रिक ओनली भी आप चला सकते हैं, एंड देन यू कैन ऑल्सो कम्बाइन विद गैसोलीन, और ऑन एवरेज वो आपको 58.8 की एवरेज दे देगी। बट इट वुड बी आई मीन टू बी सीन कि ये क्या असल में पाकिस्तान में किस तरह से परफॉर्म करती है। नाउ कमिंग टुवर्ड्स द मोस्ट एक्साइटिंग रिवील जो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, और आई थिंक इट वुड बी ग्रेट फॉर पाकिस्तान, इज़ द इलांट्रा। एंड Hyundai के टीजर्स लगे हुए हैं ऑन द वेबसाइट, ऑन देयर सोशल मीडिया पेजेस, एंड इट्स आर यू रेडी टू विटनेस द एवोल्यूशन, एंड दैट आई थिंक इज़ द न्यू इलांट्रा हाइब्रिड, जो उसमें 1.6 लीटर इंजन के साथ हाइब्रिड एक वर्जन आ जाएगा जो इंटरनेशनली 7th जनरेशन है। एंड देयर हैव बीन कपल ऑफ आर्टिकल्स ऑन दिस एज वेल, और इसकी टेस्टिंग भी बलूचिस्तान में हो चुकी हुई है। एंड आई थिंक दिस वुड बी अ ग्रेट एंट्री टू द ऑटोमोटिव इंडस्ट्री इन पाकिस्तान, और इट वुड रियली चेंज इट। और इट डिपेंड्स कि अब करोला या सिविक कोई हाइब्रिड वर्जन लेके आते हैं कि नहीं आते, बिकॉज उनका कंपटीशन तो काफ़ी टफ हो गया हुआ है। यहाँ पर एक और चीज़ भी है कि इलांट्रा कितने पे आती है, क्या प्राइस इंट्रोड्यूस कराते हैं, एंड लेकिन जो इंटरनेशनली इसके देख रहे हैं वो ये है कि 54 MP या माइल्स पर गैलन देती है, विच इज़ इक्वल टू 20 किलोमीटर्स पर लीटर। तो दैट्स आई थिंक गोइंग टू बी अ वेरी गुड एंड गेम चेंजिंग व्हीकल इन पाकिस्तान। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि इसकी प्राइस क्या होनी चाहिए। सो द नेक्स्ट टीज़र इज़ फ्रॉम चैंगैन, एंड दिस इज़ चैंगैन लूमिन, जो इंटरनेशनली एक काफ़ी एक मिनी EV है, 2 डोर EV है, एंड अ वेरी स्लीक काइंड ऑफ अ कार। ये गीगी EV के बराबर तकरीबन आप कह सकते हैं कि लॉन्च हो रही होगी। इसको पता नहीं है इसको लॉन्च करते हैं कि नहीं करते हैं, एंड व्हाट वुड बी द प्राइस। बट इसमें बैटरी जो है वो 28 किलोवाट आवर की है, अ रेंज ऑफ 301 किलोमीटर्स, एंड अ वेरी गुड स्विफ्ट चार्जिंग मोड एज वेल। सो गाइज ये तो हो गई बात उन गाड़ियों की जो लॉन्च होने वाली हैं, पक्की पक्की लॉन्च होने वाली हैं। सो बट लेकिन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि कौन सी और गाड़ी आपको लगता है कि लॉन्च होगी, और प्राइसेस क्या होंगी इन गाड़ियों की जो मैंने आपको बताई हैं, ख़ासतौर से इलांट्रा हाइब्रिड की और MG HS PHEV की। अदर देन दीज वहाँ पे और भी कोई गाड़ियाँ होंगी जो बिल्कुल ही नई होंगी पाकिस्तान के लिए, एंड इट वुड बी एक्साइटिंग टू वॉच। पहली है MG साइबरस्टर। ये MG की फर्स्ट एवर ऑल इलेक्ट्रिक रोडस्टर है, टू सीटेड sports car, and it has a battery of 77 kilowatt hours and can do 0 to 100 in 3.2 seconds.
एक और जो नाम आ रहा है वो सामने वो BYD का है, और BYD ने भी अपने पेज पे लगाई हुई है एक टीज़र, बट नॉट ऑफ अ कार कि कौन सी रिवील हो रही क्या है, लेकिन बट स्टिल दे आर गोइंग टू शो देयर लाइनअप, एंड आई थिंक द लाइनअप वुड इंक्लूड दीज फोर कार्स. One is BYD Seal, then the BYD Celian 6, and the Atto 3, and the BYD Shark, which is comparable to the Hilux. And if this is launched, and that would be great. The BYDs are all electric or hybrid vehicles, and they are some articles saying that it can go at 1100 kilometers on a single tank as well. So really look forward to these new hybrid energy vehicles, and look forward to the Paps show. And if you have any comments or any feedback, please mention on the comment section. Please subscribe to the channel, and follow us, keep following us, and we will be bringing out soon reviews of all the new launched cars, especially the Elantra hybrid. Thank you for watching. Bye bye.